तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनॉट 40X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो, इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ ये सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेंगे तो आपका साउंड बहुत इंक्रीज हो जाएगा। अब आपको ऊपर यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। आपको मोनो ऑडियो अब आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, ये आपकी आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। उसके बाद आपका इन्फिनॉट 40X 5G का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा।